हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फिलिप्स TAV7257 का डिटेल पे ऑडियो टेस्ट। इससे पहले शॉर्ट में हमने इसके फीचर्स के बारे में आपको डिटेल पे बताया था। आज हम इसका डिटेल पे ऑडियो टेस्ट करेंगे। वैसे दोस्तों अगर आपको इसका डिटेल पे ऑडियो टेस्ट देखना होगा आप हमारे मेन चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हमारे मेन चैनल का नाम है एगेटेक। दोस्तों इस मॉडल का टोटल पावर आउटपुट 56 वॉट्स का है। प्लीज आप लोग अपने हेडफोन्स का यूज करिए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको इसकी ऑडियो बताएगा मुझे कमेंट करके। अगर आपको हमारा एक्सपीरियंस जानना होगा तो आप हमारे मेन चैनल पर जाकर इसका डिटेल पे वीडियो देख लीजिएगा। ये शॉर्ट अगर आपको पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा।